अरे काजल, ये साइकिल तुम्हें कैसा लगा? मैंने तुम्हारे लिए बनाया है। हाँ राहुल, इस पे तो बहुत मजा आ रहा है। अरे काजल, कब तक इस गरीब के साथ गुजारा करोगी? आ जाओ मेरी स्कूटरी पर। चलो ठीक है राजू, मैं आ रही हूँ। ये पुरानी स्कूटरी पड़ी है, इससे ही मोटरसाइकिल बना लेता हूँ। ये काजल की बच्ची आज फिर मुझे धोखा दे गई। मैं इसे कभी नहीं माफ करूँगा। और ऊपर से ये मीर लोग भी अपनी दौलत का दिखावा करते हैं, कभी ये गरीबों को चैन से नहीं रहने देंगे। और अब ये मैं ऐसी मोटरसाइकिल बनाऊंगा और काजल भी देख के हैरान हो जाएगी। अरे राहुल, तुम जितनी भी मेहनत कर लो, ये लोग तुम्हें फिर भी लाइक नहीं करेंगे। नहीं पापा, ये लोग बहुत अच्छे हैं, ये वीडियो को लाइक भी करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। और अब ये मोटरसाइकिल बन के तैयार हो गई। अरे रामू, मुझे भी बिठा लो अपनी मोटरसाइकिल पे। नहीं नहीं, अब नहीं। अरे दोस्तों, आपको मेरी मोटर बाइक कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना।